कफ सिरप की पूरी रेंज ज़ेप्टो फार्मेसी 10 से 15 मिनट में सामान घर आ जाता है। 150 रुपये से ऊपर के सामान पर फ्री होम डिलीवरी। अपना पिन कोड चेक करिएगा। हमने मंगाया मॉन्टेयर एलसी किड्स कफ सिरप और दूसरा है ही आयुर्वेदिक जंडू का कफ सिरप, स्पेशली ऐसे कफ सिरप्स के लिए जो कि एलोपैथिक प्रोडक्ट हैं। स्क्रीनशॉट को रेफ़र करिए, या तो वो आपको डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे, कॉल बैक आएगा, या प्रिस्क्रिप्शन अपलोड कर सकते हैं। हम भी यही रिकमेंड करेंगे, हाईली रिकमेंड करेंगे कि डॉक्टर से आप डिस्कस करने के बाद ही इस तरह की मेडिसिन ऑर्डर करें। खैर, कन्वीनियंट है, इजी है, डिस्काउंट भी है, 15 मिनट में सामान घर आ जाता है। और क्या चाहिए। वीडियो पसंद आया लाइक और शेयर करें, चैनल से जुड़ें, सब्सक्राइब करें, पेज को फॉलो करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग।